तोते की प्रार्थना। एक जंगल में एक प्यारा तोता था। वो रोज भगवान से यही प्रार्थना करता, हे भगवान, मुझे सुंदर आवाज दी है, लेकिन पंख मजबूत नहीं। मैं ज्यादा उड़ नहीं पाता। एक दिन जंगल में आग लग गई। सारे पक्षी डरकर उड़ गए, लेकिन तोता वही रुका। वो उड़ तो नहीं पाया, मगर जोर जोर से चिल्लाने लगा, आग, आग, सभी जानवर भागो। उसकी आवाज सुनकर बाकी जानवरों को समय पर पता चल गया और सब बच गए। अगले दिन भगवान आए और बोले, तू उड़ नहीं सका, लेकिन अपनी सबसे बड़ी ताकत अपनी आवाज का सही उपयोग किया। यही असली बहादुरी है। सीख है, जो है उसी में सामर्थ्य है। भगवान ने हर किसी को किसी खास वजह से बनाया है।